Hello everyone, this is Mansi from amyhadi.in. Now we are starting with exercise 3.4. This is question number 1. So, this question mein hamare paas hai, find the common factors of. Ab aapko nikalne hai common factor. Common factor matlab, jaise ki yahan pe aapko do numbers given hai. Ab in do numbers ke aap factors likhoge and then jo dono ke common factor honge, matlab jo number iska bhi factor hai, wo hoga inke common factor. So, sabse pehle, we'll start with factors of 20. Mera number aur bas 20 hai, 20 ki factors likhne hai. Factors jab hum likhte hai, to sabse pehle hume pata hai 1 aur 20. Sab numbers ke apna number aur 1 sab ka factor hota hai. To ye do factor to honge. Next hum dikhte hai 2 ki table mein aata hai. So 2. 2 is ka factor ho gaya 2 into 10. Matlab 10 bhi factor hoga because 10 2s are 20. Right? उसके बाद 3 की टेबल में नहीं आता, 4 की टेबल में आता है, that is 4 5 सा, so 4 इसका फैक्टर होगा, and since 5 4 सा भी 20 होता है, तो 5 भी इसका फैक्टर होगा, then 5 की टेबल में आता है, वो हमने ले लिया, उसके बाद 6 की टेबल में नहीं आता, 7 की टेबल में नहीं आता, 8 की टेबल में नहीं आता, 9 की टेबल में नहीं आता, and then करते करते ये 10 के टेबल में आएगा और सीधा 20 के टेबल में आएगा, so ये सारे इसके फैक्टर्स हो गए. अब ये हमारे 20 के फैक्टर्स है, ऐसे ही हमें लिखना है फैक्टर्स ऑफ 28. अब 28 देख रहे हैं किस किस के टेबल में आता है. सबसे पहले 1 और 28 ये दोनों तो फैक्टर्स होंगे बिकॉज 1 सबका फैक्टर है, 28 अपने टेबल में तो आता ही है. देन नेक्स्ट 2 के टेबल में ये होगा, why? बिकॉज इसके लास्ट में 8 है, मतलब ये 2 से डिविजिबल है और अगर मैं इसे 2 से डिवाइड करूं तो मेरे पास आएगा 2 1 जा 2 then 8 10 जा ओके. सो मतलब कि 2 into 14 करेंगे तो मेरे पास 28 आएगा. सो 2 इसका फैक्टर हो गया, आल्सो 14 भी इसका फैक्टर होगा बिकॉज़ 14 2 जा 28, मतलब 14 के टेबल में भी ये आता है. देन उसके बाद 3 के टेबल में नहीं आता, 4 के टेबल में आता है, सो 4 into 7. So, this means 7 bhi iska factor hoga because 4 into 7 is 28. So, 7 into 4 bhi 28 hoga. Matlab ye dono iske factors hai. Uske baad 8 ke table mein nahi aata, 9 ke table mein nahi aata. And aise karte karte 14 ke table mein aayega, wo humne already le rakha hai. Directly aayega fir 28 ke table mein, jo ki humne already likh diya. Ab aate hain inke common factors pe. यहाँ पे हमने दोनों के फैक्टर्स देखे हैं, आपको देखना है इनमें कॉमन नंबर्स कौन से हैं. जैसे कि सबसे पहले 1 दोनों में है, सो 1 इनका कॉमन फैक्टर हो गया, सो एक हो गया 1. देन उसके बाद 2 यहाँ पे भी है, 2 यहाँ पे भी है, सो 2 कॉमन हो गया. आफ्टर दिस वी हैव 4, सो 4 यहाँ पे भी है एंड 4 इसमें भी है, तो 4 कॉमन हो गया. मींस यहाँ पे 3 कॉमन फैक्टर्स है, दे आर 1 2 एंड 4. ओके, so this was the A part. Let's come to the next part. So coming to the B part. B part mein the numbers are 15 and 25. So sabse pehle hum likhenge factors of 15. 15 ke factors kya honge? Starting ke factors honge 1 aur 15 because 1 sabka factor hota hai aur apna number bhi factor hoga. Then 2 ke table mein nahi aata, uske baad 3 ke table mein aata hai. So 3 into 5 is 15, मतलब 5 भी फैक्टर होगा, because अगर 3 into 5 is 15, तो 5 into 3 is also 15, और 3 और 5 दोनों के टेबल में 15 आता है. इसके अलावा 6, 7, 8, 9, 10 and so on, उसके बाद डायरेक्ट 15 के टेबल में आएगा. So factors of 15 are 1, 15, 3 and 5. अब हम लिखते हैं factors of 25. अब 25 के factors क्या होंगे? एक तो होगा 1, एक होगा 25, because 1 सबका factor है, 25 वो अपना number ही है. Then, इसके बाद we have 2, 3, 4, 5, उसके बाद ही आता है 5 के table में, तो 5, 5 सा 25, तो 5 ही factor रहेगा. 5 के अलावा और किसी भी table में 25 नहीं आता. So, this means, इसके factors हो गए 1, 25 and 5. अब आते हैं इनके common factors पे. अब इनके कॉमन फैक्टर्स क्या होंगे? सबसे पहले तो वी कैन सी 1 सबका कॉमन फैक्टर होता है बिकॉज 1 हर नंबर का फैक्टर है. तो एक तो हो गया 1, देन वी हैव 5.
So 1 and 5 are the common factors. Okay. So this was part number B. Let's come to the next part. Now coming to the C part. C part mein the number is 35 and 50. So aapko 35 aur 50 ke factors likhne hai. Sabse pehle factors of 35. So 35 ke factors kya honge? Sabse pehle do factors are 1 and 35, right? Because 1 common sabka factor hota hai aur 35 number itself is. So iske baad 2 ke table mein nahi aayega, 3 ke table mein nahi aayega. We have it in 5. So 5 into 7 is 35. Ab agar 5 ke table mein aa raha hai, 5 7 se 35, to 7 ke table mein bhi aayega, 7 5 se 35. Iske alawa we can see ki 35 aur kisi ke table mein nahi aata. So factors of 35 are 1, 35, 5 and 7. Moving to the next, we have factors of 50. Ab 50 ke factors kya honge? 50 ke factors will be 1 and 50. Ye to factors to honge. Next we have 2. Ab 2 ke table mein 50 aayega, because yahan pe last mein 0 hai, matlab ye 2 se divisible hai. Ab kab aayega? 2 divided by 50 karke dekhe hum to hamare paas aayega 0. This will be 10, 5, 10. So matlab 2 into 25 is 50. So matlab ki 2 bhi iska factor ho gaya aur 25 bhi factor ho gaya, because 25 ko 2 se multiply karenge to 50 aayega. Next we have, ab 25 ke 2 ke baad dekhte hain, 3 ke table mein nahi aata, 4 ke table mein nahi aata, 5 ke table mein aate hain, 5 into 10. So matlab 5 bhi iska factor ho gaya aur 10 bhi, because 10 into 5 is also 50. इसके बाद और कोई फैक्टर नहीं है हमारे पास 50 का. सो ये दोनों के फैक्टर्स हो गए. अब हमें लिखने हैं कॉमन फैक्टर्स. तो कॉमन फैक्टर्स विल बी, एक तो 1 होगा, राइट. इसके अलावा वी हैव 5. सो 5 दोनों में कॉमन है और यहाँ पे कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है. सो दिस मींस ये हो गया 1 एंड 5. ओके, सो दिस वॉज द सी पार्ट. नाउ इट्स कम टू द नेक्स्ट पार्ट. Now coming to the D part. D part mein hamare paas number hai 56 and 120. So sabse pehle we'll write factors of 56. So factors of 56 are, sabse pehle 2 se hi number divisible hoga. Acha, sabse pehle hum likh lete hain 1 aur 56, ye dono factors to honge. Then 2 se hi number divisible hai, because last mein 6 aa raha hai. To ab dekhte hain 2 ke table mein 56 kaise aayega. Means किस नंबर से मल्टीप्लाई करके 56 आएगा, तो हम ये डिवाइड करके देखेंगे. 2 2 जा 4, या क्या 6, 5 में से 4 गए 1, 2 4 जा 16. मतलब 2 को 24 से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा 56. So 2 और 24 दोनों 56 के फैक्टर्स हो जाएंगे, because 24 मल्टीप्लाइड बाय 2 इज 56. Moving forward, 3 के टेबल में अगेन 56 आएगा या नहीं, लेट्स ऐड दिस 6, 7, 8, 9, 10, 11. इनको ऐड करके 11 आ रहा है, मतलब ये 3 से डिविजिबल नहीं है. नाउ 4 के टेबल में, 4 के टेबल में 56 आएगा या नहीं, डिवाइड करके देख लेते हैं. 4 डिवाइडेड बाय 56 विल बी 4 वन्स आ 4, दिस विल बी 16, एंड 4 4s आ 16, राइट. 14 के टेबल में आता है, एंड सिंस 4 और 4 के टेबल में 56 14 पे आता है, मतलब 4 और 14 दोनों इसके फैक्टर होंगे. ऑल्सो वी नो दैट 14 इंटू 4 इज 56. अब 4 के बाद आगे चलते हैं 5 पे. 5 में नहीं आता, 6 के टेबल में नहीं आता, 7 के टेबल में आता है. 7 8 सा 56. सो अगर 7 8 सा 56 है, तो 8 इंटू 7 भी 56 होगा, तो मतलब 8 भी उसका फैक्टर होगा. देन 9 के टेबल में नहीं आता, 10 11 12 13 14 के टेबल में आता है, वो हमने लिख लिया, 24 लिख लिया. सो दीज आर दी फैक्टर्स ऑफ 56. Now, let's write the factors of 120. अब 120 के factors लिखने के लिए हम क्या कर सकते हैं? पहले अगर हम ये 0 हटा के 12 के factors साथ साथ लिखे, तो वो 120 के factors भी होंगे. जैसे कि अब 1 और 120 तो है, इसके बाद 2 के table में 12 आता है, right? So मतलब 2 इसका factor होगा. 2 के table में 12 कब आता है? 2, 6, साथ में 0 लगा 60. Because 2 into 60 will be 120. मतलब 60 को भी 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 120 आएगा. तो ये दोनों
इसके फैक्टर्स हो जाएंगे. सिमिलरली 3 के टेबल में 12 आता है, 3 4 जा 12, तो 3 इसका फैक्टर हो गया. अब 3 के टेबल में 120 कब आएगा, 3 into 4 होता है 12, साथ में 0 40 बन गया. सो 3 और 40 इसके फैक्टर्स हो जाएंगे. देन 4 के टेबल में अगेन 12 आता है, 4 into 3, तो एक फैक्टर हो गया 4, 3 हम पहले ले चुके हैं, साथ में 0 है तो 12 तो 3 पे आते हैं. 120 कब आएगा, 4 3 सा 12, साथ में 0 लगाएंगे तो वी गेट 30, तो ये आ गया 30 राइट. उसके बाद 5 के टेबल में ये होगा बिकॉज लास्ट में 0 है, मतलब ये 5 से डिविजिबल है, तो इसका फैक्टर हो गया 5. अब 5 के टेबल में 120 कब आएगा, मींस किस नंबर को आप 5 से मल्टीप्लाई करोगे कि 120 आए, उसके लिए हमें डिवाइड करना पड़ेगा 5 डिवाइडेड बाय 120. दिस विल बी 5 2 जा 10, ये बचा 0, दिस विल बी 20, 5 4 जा 20, मतलब कि 5 को अगर आप 24 से मल्टीप्लाई करोगे तो 120 आएगा, तो इसके फैक्टर्स हो जाएंगे 5 एंड 24. अब 5 के बाद 6 के टेबल में 12 आता है, तो 6 इसका फैक्टर होगा, और 6 के टेबल में 120 कब आएगा, 6 टू जा 12, साथ में 0, तो ये आ गया 20 राइट. इसके बाद वी हैव 7, 7 के टेबल में नहीं आता, 8 के टेबल में नहीं आता, 9 के टेबल में नहीं आएगा, 10 के टेबल में आएगा. 10 के टेबल में क्यों आएगा, बिकॉज लास्ट में 0 है. सो 10 इंटू 12, 10 को अगर मैं 12 से मल्टीप्लाई करूंगी तो 120 आएगा, तो मतलब 10 और 12 दोनों इसके फैक्टर्स हो गए. ओके, इसके बाद वी हैव 11, 12, 12 के टेबल में हमने लिख दिया बिकॉज 12 टेन सा 120. 12 के बाद 13, 14, 15, 16 ऐसे करते करते, क्योंकि छोटे नंबर्स हम सारे 10 तक ले चुके हैं तो बड़े नंबर्स हम साथ साथ इसीलिए लेते हैं कि बाद में आपको प्रॉब्लम ना हो. अब इसमें इस मेथड से आपको सिर्फ 1 से लेके 9 तक टेबल्स देखने पड़ेंगे फैक्टर्स के लिए, बिकॉज जिसके साथ पेयर बन रहा है, जैसे 2 के टेबल में आता है 24 पे, तो हमने ऑलरेडी 24 ले लिया, तो 9 डबल डिजिट्स पे हमें जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी. सो दिस मीन्स ये सारे 120 के फैक्टर्स है. अब आ जाते हैं हमें लिखने हैं इनके कॉमन फैक्टर्स. सो कॉमन फैक्टर्स हियर विल बी, लेट्स सर्कल, 1 हो गया कॉमन, 2 इज कॉमन राइट, उसके बाद 24 यहाँ पे भी है एंड 24 यहाँ पे भी है, सो 24 कॉमन हो गया. उसके बाद 4 कॉमन है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है. आफ्टर दिस और कोई नंबर कॉमन नहीं है, सो the common factors are 1, 2, 4 and 24. Okay, so this was the D part, this was the last part of this question. So let's come to the next question.